नमस्कार भाइयों, ये साइन BS6 का इंजन है। इसमें क्रैंक बिठाते समय एक मिस्त्री ने हथौड़ी मार दिया था, तो उसकी वजह से क्रैंक में साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि टाइमिंग चेन सेट पूरा चला गया है। हमारे पास गाड़ी आई, हमने ओपन करे इसको तो देखे क्रैंक हल्का सा बैंड चल रहा है। अगर क्रैंक बैंड चलेगा तो ऐसा लगेगा साइन BS6 ओनली। जितने भी BS6 गाड़ियों में क्रैंक आसानी से बैठ जानी चाहिए। इसमें टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि टाइमिंग चेन सेट गया है इसका। जब खोलकर देखे तो क्रैंक हल्का सा बैंड था और टाइट था। क्रैंक एकदम फ्री चलना चाहिए, नहीं तो बहुत बड़ा पार्ट आ जाएगा गाड़ी में। स्पेशल साइन BS6। चाहे आप इसमें टाइमिंग चेन सेट डाल दीजिए या फिर क्रैंक नया डाल दीजिए या फिर ब्लॉक नया डाल दीजिए, लेकिन गाड़ी साउंड करेगी ही। अगर क्रैंक हल्का सा भी बैंड हुआ क्रैंक बिठाते समय तो आप कुछ भी कर लीजिए, गाड़ी साउंड मारेगी ही। ये बात आप ध्यान रखिए। साइन BS6 में क्रैंक आसानी से बैठ जाना चाहिए, नहीं तो टाइमिंग चेन का साउंड जैसे आता है वैसा ही साउंड आएगा। कितना भी कुछ कर लीजिए आप, लेकिन साउंड आता ही जाएगा।